Hello viewers, this is Professor Dr. Waseem Khan from Sri Shivaji Law College, Parbhani. I welcome all the viewers to the lecture series of Insurance Law. In this video, we will discuss the principle of subrogation. In the previous video, we have discussed the principle of insurable interest, then principle of utmost good faith, as well as we have discussed the principle of indemnity. So, this principle of subrogation is having a relation with the principle of indemnity. As the principle of indemnity is applicable to each and every contract except life insurance policies, but principle of subrogation will not be applicable in each and every circumstances, in each and every policy, but it is applicable in a specific circumstances, in a special circumstances. So, let us proceed towards our topic. Subrogation is the substitution of one person in place of another in relation to a claim, its rights, remedies or securities. So, principle of subrogation will be applicable in such a case if the policyholder sustained a loss due to the default of some third party. अगर पॉलिसी होल्डर को किसी थर्ड पार्टी के एक्ट के वजह से उसके डिफॉल्ट के उसके नेग्लिजेंट एक्ट के वजह से अगर लॉस होता है तो और अगर पॉलिसी होल्डर ने इंश्योरेंस पॉलिसी भी बनाई हुई है तो थर्ड पार्टी के एक्ट के वजह से जब लॉस होगा तो इंश्योरेंस कंपनी सॉरी पॉलिसी होल्डर के पास चॉइस रहेगी. वो एक तो वो थर्ड पार्टी से लॉस क्लेम कर सकता है या तो इंश्योरेंस कंपनी से लॉस क्लेम कर सकता है क्योंकि लॉस का कारण है थर्ड पार्टी का नेग्लिजेंट एक्ट. तो अब ये जो चॉइस है पॉलिसी होल्डर के पास, अगर वो चॉइस एंटरटेन करता है और अगर वो इंश्योरेंस कंपनी से लॉस क्लेम करता है तो इंश्योरेंस कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी लॉस पे करने की. लेकिन इंश्योरेंस कंपनी लॉस पे करने के बाद वो पॉलिसी होल्डर के जगह पर आएगी और पॉलिसी होल्डर के जगह पर आकर वो थर्ड पार्टी से जिसके नेग्लिजेंट एक्ट की वजह से लॉस हुआ था पॉलिसी होल्डर को उससे वो लॉस क्लेम करेगी इंश्योरेंस कंपनी एंड दैट इज कॉल्ड एज अ सबरोगेशन. सो सबरोगेशन इज अ सब्स्टिट्यूशन ऑफ वन पर्सन इन प्लेस ऑफ अनदर इन रिलेशन टू अ क्लेम इट्स राइट्स रेमेडीज और सिक्योरिटीज. इट मीन्स द इंश्योरेंस कंपनी विल सब्स्टिट्यूट इट्सेल्फ विथ द पॉलिसी होल्डर बिकॉज the insurance company satisfied the claim, insurance company pay the loss to the policy holder and after payment of loss, the same rights, the policy holder's rights, remedies and security will be transferred to the insurance company. And now insurance company can claim the same loss from some third party. So having satisfied the claim of the assured, the insurer stands in the place and subrogated to all the rights of the insured. So, first of all, the insurance company satisfied the claim of policy holder. Insurance company cannot deny the contract by saying that the loss caused to the policy holder by the act of some third party. But insurance company has to pay the loss. Insurance company contract ko deny nahi kar sakti ye kahe ke ki tumko loss hua hai kisi third party ke act ke wajah se. अगर पॉलिसी होल्डर ने इंश्योरेंस कंपनी के पास से पॉलिसी बनाया है तो इंश्योरेंस कंपनी को लॉस पे करने की इंश्योरेंस कंपनी की ड्यूटी रहेगी. बट आफ्टर पेमेंट ऑफ लॉस ऑल द राइट्स ऑफ द पॉलिसी होल्डर विल बी ट्रांसफर्ड टू द इंश्योरेंस कंपनी एंड नाउ इंश्योरेंस कंपनी कैन क्लेम द सेम लॉस फ्रॉम दैट पर्टिकुलर थर्ड पार्टी. एंड in other words, the subrogee steps into the shoes of the person whose rights are subrogated to him. So in this particular example, the insurance company put its feet into the shoes of policy holder. Iska matlab ye hai ki jo policy holder ko wo third party ke against mein rights the, wo sab rights insurance company ko transfer ho jayenge kyunki policy holder ko to loss mil chuka hai. Ab insurance company policy holder ke jagah par aakar third party se loss claim karegi. Then subrogation is the transfer of rights and remedies of the insured to the insurer who has indemnified the insured in respect of the loss. So insurance company can enjoy this particular principle of subrogation only when the insurance company pays the
लॉस टू द पॉलिसी होल्डर। सो इंश्योरेंस कंपनी प्रिंसिपल ऑफ सबरोगेशन को तभी इंजॉय कर सकती है जब जब उसने पॉलिसी होल्डर को लॉस पे कर चुका है, क्योंकि प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी ये बोलता है कि पॉलिसी होल्डर को सिर्फ लॉस मिलेगा, लॉस से ज़्यादा पॉलिसी होल्डर को कुछ नहीं मिल सकता। अब सबरोगेशन वाला जो एग्जांपल है इसमें पॉलिसी होल्डर को दोनों के तरफ से क्लेम, दोनों में से किसी के पास से भी वो क्लेम कर सकता है, लेकिन एट ए टाइम दोनों पर्सन से वो क्लेम नहीं कर सकता, क्योंकि अगर दोनों पर्सन से क्लेम करेगा तो वो उसको बेनिफिट होगा और प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी में बेनिफिट अर्न नहीं कर सकता है पॉलिसी होल्डर। सो द प्रिंसिपल ऑफ सबरोगेशन विल बी क्लियर्ड बाय द फॉलोइंग एग्जांपल। सपोज इफ दिस पर्सन इज अ पॉलिसी होल्डर, ही इंश्योर दिस पर्टिकुलर कार फ्रॉम द इंश्योरेंस कंपनी। ये पॉलिसी होल्डर ने इंश्योरेंस कंपनी के पास से उसके कार को इंश्योर कराया, बट द अनदर कार नेग्लिजेंटली डैश टू द कार ऑफ पॉलिसी होल्डर एंड द ही इज द ओनर ऑफ दैट पर्टिकुलर कार। अब इस पर्टिकुलर केस में हुआ ऐसा कि ये जो पॉलिसी होल्डर है इसने इसकी ये जो कार है इसको इस इंश्योरेंस कंपनी के पास से इंश्योर कराया है, लेकिन ये पर्टिकुलर पर्सन के नेग्लिजेंट एक्ट के वजह से ये उसकी कार ने इसको डैश किया और ये पॉलिसी होल्डर को उसका नुकसान हुआ। दिस पॉलिसी होल्डर सस्टेन्ड अ लॉस। अब ये सिचुएशन ऐसी है कि इसके डिफॉल्ट के वजह से इसको लॉस हुआ, मतलब ये जो पॉलिसी होल्डर है इसको राइट अवेलेबल है दोनों के तरफ, मतलब ये पॉलिसी होल्डर ये थर्ड पार्टी से लॉस क्लेम कर सकता है क्योंकि इसके नेग्लिजेंट एक्ट के वजह से उसके कार को नुकसान हुआ, और इस पॉलिसी होल्डर ने इस इंश्योरेंस कंपनी के पास से पॉलिसी बनाया है इसलिए ये पॉलिसी होल्डर इंश्योरेंस कंपनी से पॉलिसी अमाउंट या लॉस क्लेम कर सकता है। मतलब नाउ दिस पर्टिकुलर पॉलिसी होल्डर इज हैविंग अ चॉइस टू क्लेम द लॉस आइदर फ्रॉम द थर्ड पार्टी और फ्रॉम द इंश्योरेंस कंपनी। बट सपोज इफ द पॉलिसी होल्डर क्लेम द लॉस फ्रॉम द इंश्योरेंस कंपनी, इस पॉलिसी होल्डर ने इंश्योरेंस कंपनी के पास से लॉस क्लेम किया एंड द इंश्योरेंस कंपनी दिस पर्टिकुलर इंश्योरेंस कंपनी पेज द लॉस टू द पॉलिसी होल्डर, और इंश्योरेंस कंपनी ने पॉलिसी होल्डर को लॉस भी पे कर दिया। आफ्टर पेमेंट ऑफ लॉस दिस पर्टिकुलर इंश्योरेंस कंपनी विल कम एट द प्लेस ऑफ पॉलिसी होल्डर एंड वट एवर द राइट्स दिस पर्टिकुलर पॉलिसी होल्डर इज हैविंग अगेंस्ट द इंश्योरेंस थर्ड पार्टी दिस विल बी ट्रांसफर्ड टू द इंश्योरेंस कंपनी। ये जो पॉलिसी होल्डर को इस पॉलिसी होल्डर को जो राइट अवेलेबल थे ये थर्ड पार्टी के अगेंस्ट में वो सारे राइट्स इंश्योरेंस कंपनी को ट्रांसफर हो जाएंगे एंड नाउ इंश्योरेंस कंपनी कैन क्लेम सच अ लॉस फ्रॉम द थर्ड पार्टी। दिस इज कॉल्ड एज अ प्रिंसिपल ऑफ सबरोगेशन। ये प्रिंसिपल ऑफ सबरोगेशन है कि इंश्योरेंस कंपनी ने तो पॉलिसी होल्डर को लॉस पे किया और लॉस पे करने के बाद वही लॉस वो थर्ड पार्टी से क्लेम कर सकता है, और प्रिंसिपल ऑफ सबरोगेशन का मतलब यही है। पॉलिसी होल्डर दोनों के पास से लॉस एट ए टाइम क्लेम नहीं कर सकता क्योंकि प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी में बेनिफिट एक्वायर नहीं हो सकता है। सो ओनली फ्रॉम वन पर्सन पॉलिसी होल्डर कैन क्लेम द लॉस। सो प्रिंसिपल ऑफ सबरोगेशन इज अ सब्स्टिट्यूशन ऑफ वन पर्सन बाय अनदर वन। सो आई होप यू लाइक दिस वीडियो। इफ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज सब्सक्राइब अवर चैनल एंड हिट द नोटिफिकेशन बटन एज वेल एज लाइक दिस वीडियो। थैंक यू वेरी मच।